हेलो एवरीवन, वेलकम टू इन्फिनिटी प्रोडक्ट्स। आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, जिसमें हम जानेंगे पतंजलि दिव्य कंठामृत च्यूएबल टेबलेट्स के बारे में। तो आइए जानते हैं इसकी कुछ खास बातें। तो इसमें हमें मिलती है मुलेठी, सौंठ, लौंग, कपूर और बहुत सारी औषधियाँ, जो कि हमें मदद करती है गले में खराश से, कोल्ड से, कफ से और ब्रोंकाइटिस से। ये एक काफ़ी अच्छी दवाई है कोल्ड और कफ के लिए, और गले में खराश हो तो उसके लिए भी। ये 100% शुगर फ्री टेबलेट है और इसमें हमें मिलती है 40 टेबलेट्स, जिसकी एमआरपी है 40 रुपये। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग आप देख सकते हैं मई 2021 की, और एक्सपायरी इसकी 2024 तक है। मतलब 3 साल की इसकी एक्सपायरी है, जो कि एक काफ़ी अच्छी लंबा समय है। और इसको मैन्युफैक्चर करती है पतंजलि प्राइवेट लिमिटेड। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल। धन्यवाद।